अत्यधिक धूप में रामू अपने सूखे खेत में बैठा है। फटी हुई मिट्टी निराशा का प्रमाण है। उसका थका हुआ चेहरा वर्षों के परिश्रम को दर्शाता है, जो धूल के सिवाय कुछ नहीं देता। वह अपनी थकी हुई निगाहें आसमान की ओर उठाता है। एक मूक विनती उसके सूखे होठों से निकलती है। हे भगवान, मैं कड़ी मेहनत करता हूं, फिर भी मुझे कुछ नहीं मिलता। रामू निर्दयी स्वर्ग से चिल्लाता है। गांव के बच्चे धूप में खेलते हैं। रामू की दुर्दशा से बेखबर उनकी हंसी शांत हवा में गूंजती है। एक साझा नजर उनके बीच संघर्ष कर रहे किसान की मदद करने की एक मूक प्रतिज्ञा को जन्म देती है। बच्चे एक निर्धारित ऊर्जा की बौछार बाल्टी को पानी से भरते हैं, सूखे खेत की ओर दौड़ते हैं। पशु एकत्र होते हैं, मदद करने के लिए एक अनकहा समझौता। उनके मजबूत शरीर सूखी मिट्टी को जोतने के लिए तैयार हैं। एकजुट होकर मासूमियत और प्रकृति धूप से सराबोर गांव में मदद के लिए मूक आह्वान का जवाब देते हैं। शाम ढलते ही सुनहरी धूप खेत को नहला देती है। बच्चे हंसते हैं, ध्यान केंद्रित खुशी से फसलों को पानी देते हैं। जानवर धीरे धीरे मिट्टी जोतते हैं। उनकी हरकतें लयबद्ध और स्थिर होती हैं। रामू देखता है, उसका मौसम से मुरझाया चेहरा आश्चर्य से नरम हो गया। रामू की आंखों में उम्मीद की एक किरण चमकती है, जो भूमि के वादे को दर्शाती है। सप्ताह बाद हरे भरे फसलें गर्म सुबह की धूप में खेतों को ढक लेती हैं, जो दृढ़ता और सामूहिक प्रयास का प्रमाण है। रामू जीवंत दृश्यों को देखता है। उसकी आंखें खुशी और राहत के आंसुओं से चमक रही हैं। उसके होठों पर धन्यवाद की एक मौन प्रार्थना। हरे भरे विकास के बीच बच्चे नाचते हैं और जानवर खेलते हैं। उनकी खुशी भरी चीखें पुनर्जीवित खेत में गूंजती हैं। हवा में नई उम्मीद और समृद्धि की भावना है, जो हाल के अतीत के विनाश से बिल्कुल अलग है। रामू की आवाज गूंजती है, ज्ञान और विजय से भरी हुई। जब सब मिलकर काम करते हैं तो कोई भी कठिनाई बहुत बड़ी नहीं होती।